स्थित जोगेश्वरीपुर के अमीना नगर में गंदगी की वजह से लोग काफी परेशान हैं। गंदगी की वजह से वहां लोग मलेरिया, डेंगू जैसी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। वहां रोड की में पानी ओवरफ्लो, टॉयलेट की गंदगी जैसी समस्या बहुत ज्यादा है। लोगों को बीएमसी के अधिकारियों से बहुत ज्यादा शिकायत है। वहीं कांग्रेस युवा नेता राशिद खान, अयूब खान, जमीर शेख, इमाम आजमी, लायक शेख, अनवर अली का क्या कुछ कहना था, देखिए मुंबई से इस खास रिपोर्ट। सक्षम न्यूज इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं अंबिका सिंह, आप देख रहे हैं हमारी खास रिपोर्ट। बारिश, जैसे कि आपको पता है मुंबई कई दिनों से बारिश में लथपथ है। आज सुबह से भी यहाँ जमजमा के बारिश हो रही है। बारिश की वजह से यहाँ लोगों को कई परेशानियाँ हैं। आइए ये देख सकते हैं, आप पीछे का दृश्य भी देख सकते हैं। यहाँ पे गंदगी की कोई इतनी ढेर पड़ी हुई है, यहाँ पे कोई सीमा नहीं है गंदगी की। और यहाँ के लोगों को कई ढेर सारी समस्याएं भी हैं बारिश की वजह से, ये गंदगी की वजह से। यहाँ के लोगों का कहना है कि बीएमसी यहाँ के लिए कुछ काम नहीं करती। हमारे साथ आज हम यहाँ मौजूद है वार्ड क्रमांक 78 में। हमारे साथ मौजूद है कांग्रेस के नेता राशिद खान जी। इसके बावजूद हर मानसून में बीएमसी फेल हो जाती है। आज पूरी बस्ती के अंदर आप जैसे आप पूरा देख रहे हो किस तरह से हमारे रोड खराब है, किस तरह से कचरा भरा हो कचरा कुंडी में। आप पीछे चले जाइए, टॉयलेट की हालत देखिए, उसमें कोई आम आदमी जा ही नहीं सकता है। इतनी खराब हालत है। जो बीएमसी के अधिकारी वो क्या कर रहे हैं, मानसून से पहले तैयारी क्यों नहीं करते? मानसून आने के बाद उन लोग देख रहे पूरा कचरा भरा है, गटर भरी है, नाली भरी। बीएमसी की टॉयलेट इतनी खराब है कि टॉयलेट के अंदर कोई जा ही नहीं सकता है। एकदम बद से बदतर हालत है। तो बीएमसी के जो अधिकारी जिनको ठेका दिया गया, जो दस्तक बस्ती वाले, वो क्यों नहीं साफ करे रोज? पूरी रोड गटर भरी, आमीना नगर की हालत देखो, वहाँ ईदगाह मैदान की हालत देखो, पूरा तो पीछे चले जाओ बांद्रा फ्लैट का जो रोड है, जामा मस्जिद का पूरा रोड खराब है। आज इसकी हालत वार्ड नंबर 70 की एकदम बद से बदतर होती चली गई है। बीएमसी अधिकारी से हमारी मांग है कि जल्द से जल्द पूरा जो भी है टॉयलेट, गटर, नाली जो भी है सब जल्द से जल्द उसका समाधान हो, नहीं तो इसी तरीके से हम लोग आंदोलन करते रहेंगे। और बीएमसी के अंदर पूरा कचरा उठा के हम लोग बीएमसी के पास लेके जाके उनके ऑफिसरों के केबिन में फेंकेंगे। जब उनको समझ में आएगा कि कचरे में रहने से कितना नुकसान होता है, कितनी बीमारी होती है, कई तरह की बीमारी फैल रही है। हमारे इधर रोज आए दिन देखो डॉक्टर के इधर कितनी लाइन लगी रहती है। मलेरिया, डेंगू सब हो रहा है। यहाँ पर बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, पूरे बुजुर्ग लोग जल्दी अभी देखो अभी नौजवान लड़का उसको हार्ट अटैक आ गया। ये सब बीमारी, ये सब आबो हवा जो कचर कुंडी में सब चल रही है, इसकी वजह से हमारे लोग एक्सपायर होते चले जाए। बीएमसी से मेरी रिक्वेस्ट है ऑफिसर से, अगर आज कल जल्दी तत्काल कार्रवाई नहीं करेंगे तो हम पूरा कचरा उठा के आपके ऑफिस में लेके जाके डाल देंगे। कचरे के बारे में ज़्यादा कि जितना बीएमसी को फंड आता है ना, स्पेशली कचरा उठाने के लिए, टॉयलेट को साफ करने के लिए, मैडम इसमें कोई काम नहीं होता। हमारी बस्ती समझे एकदम लावारिस की तरह रहेगी। कचरा इसी पड़ा हुआ है, टॉयलेट जाके तो कितनी गंदगी, गटर तो कितनी ओवरफ्लो बहेगी, मतलब रोड से ओवरफ्लो बहेगी। हम लोग इस गंदगी का सामना करते हैं, कब तक सामना करेंगे? सारा पैसा मतलब बीएमसी पता नहीं कहाँ चला जाता है। हम पैसा बीएमसी के। हाँ मैडम, यहाँ की समस्या सबसे बड़ी ये है कि गटर पूरा चौकअप हो चुका है। ये बड़ी मस्जिद से लेके नीचे अंधेरी प्लॉट, बर्फ़ की दुकान तक मैंने कई बार कंप्लेंट कर चुका हूँ। बीएमसी वाले आए मगर कोई ऊपर कचरा निकाले, चल गटर पूरा पैक, पानी रिवर्स अंदर आ रहेगा बाथरूम में। बस यही तकलीफ जो है आपको सामना करना पड़ रहा है। हम लोग को सामना ये करना पड़ रहा है कि ये आप कचरकुंडी देखिए क्या हालत है। ये कम से कम 2 महीने से ये गटर की मट्टी लाके यहाँ फेंका गया है, मगर यहाँ बोल के कंप्लेंट करके मगर अभी तक कुछ उठाया गया नहीं। पीछे जो टॉयलेट है, टॉयलेट की ऐसी हालत हो गई है, कम से कम 7-8 महीने से टॉयलेट की हालत ख़राब है, मगर उसका भी कुछ नहीं है। रोड देखे तो रोड ख़राब है, गली देखे तो गलियाँ पूरी मट्टी उखड़ गई है, खड्डे हो गए हैं, नालियों की हालत ख़राब है, मगर यहाँ कोई सुनने वाला नहीं है। बीएमसी में कंप्लेंट करो तो बीएमसी वाले ध्यान नहीं देते, बोले झोपड़पट्टी है, झोपड़पट्टी में क्या काम करने का। कचरा कुंडी जमा हुए, इससे लोगों को अनेक तरह की बीमारियां पैदा हो रही है। मच्छर इतने लग रहे हैं कि मलेरिया जैसी बीमारियां फैल रही हैं। मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि हमारी बस्ती में आके नालियों का रोड का इतना बुरा हाल है, जो कि अंधेरी प्लॉट में आने के लिए लोगों को आने के लिए इतना परेशान होना पड़ रहा है। हम राशिद जी से पूछते हैं यहाँ पे पानी भरने की वजह से क्या समस्याएं लोगों की होती है। ओवरफ्लो की समस्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रही है, जहाँ तक लोगों से बात करने पे पता चला है। आइए हम राशिद जी से पूछते हैं यहाँ पे ओवरफ्लो की कितनी समस्याएं हैं। देखिए ऐसा जोगेश्वरी वार्ड नंबर 70 ये टॉप पे, इधर पानी भरने की कोई समस्या नहीं है। इधर सिर्फ जो समस्या है वो गटर की है। बीएमसी अधिकारी काम नहीं कर रहे, गटर भरी हुई है, कचरा भरा हुआ है, रोड खराब है, संडास खराब है, टॉयलेट खराब है, हालत नहीं है टॉयलेट में जाने की। आप चले जाइए, कैमरा दिखाइए, वहाँ पर टॉयलेट बदतर हो गई है, गटर भरी है, गटर भरी पड़ी है, कोई अधिकारी साफ करने नहीं आता, कोई बीएमसी का कर्मचारी
कर्मचारी साफ करने नहीं आता, सब कॉन्ट्रैक्ट ले लिया। दस्तक बस्ती वाले खाली हर महीने का 90,000 रुपया उनको मिलता है, 1 रुपये का भी काम नहीं करते। सिर्फ 15 लोगों भंगी लोग को रखने का ऑर्डर है, लेकिन उसमें 3 या 4 कर्मचारी रखे हुए हैं। और दस्तक बस्ती वाले जितने भी है, जितने भी बस्ती के अंदर दस्तक बस्ती वाले कोई भी अपने तरीके से काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर पानी भरने की कोई समस्या नहीं है टॉप पे, इधर सिर्फ गटर नाली का प्रॉब्लम है, गटर नाली भरी नहीं है। नीचे चले जाओ, वहाँ पर पूरा गटर भरी है। यहाँ पर चले जाओ, रिक्शा चालक लोग हैं, यहाँ पर रिक्शा स्टैंड है, रोड इतना खराब है, आने जाने की तकलीफ है। वहाँ ईदगाह मैदान का रोड खराब है, आमीना नगर का रोड खराब है। वार्ड के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो वहाँ यहाँ पर जो सही है। आज मुंबई शहर में बीएमसी का जो बजट है वो एक राज्य से ज़्यादा बजट है, उसके बावजूद बीएमसी के अंदर कोई भी काम नहीं हो रहा है। फंड आ रहा है, कहाँ जा रहा है किसी को पता नहीं। कागजी तौर पे फंड लिखा जा रहा है, लेकिन कुछ पता ही नहीं चल रहा फंड कहाँ जा रहा है। अभी वार्ड नंबर 70 के अंदर जो जिस तरीके से हमारे इधर जो हमारे एमएलए रविंद्र वायकड़ जी, वो इधर ध्यान ही नहीं देते, वो संडास टॉयलेट के ऊपर कोई ध्यान नहीं देते। बीएमसी में शिवसेना की सत्ता होने के बावजूद इधर पर कुछ ध्यान नहीं दिया जा रहा है। लोकल एमएलए हमारे मिनिस्टर है, उसके बावजूद हमारे वार्ड की हालत बद से बदतर होती जा रही है। इसके जिम्मेदार कौन है? आप मेघवाड़ी, रामवाड़ी, शामवाड़ी चले जाओ, वहाँ की हालत देखो और यहाँ की हालत देखो। ऐसा लगता है हम लोग अछूत लोग हैं। रविंद्र वायकड़ जी वार्ड नंबर 78 में ध्यान दे रहे नहीं, क्यों नहीं दे रहे? मेरी उनसे यही मांग है कि यहाँ पर ध्यान दीजिए। और जिस तरह से आपने बताया था कि मेरा एक चेहरा लाली पाउडर है, एक तरफ फोड़ा फुंसी है, तो ये फोड़ा फुंसी हटाने का काम आप करो, क्योंकि आप पिछले 10 साल से यहाँ के एमएलए, इसके बावजूद आप काम नहीं कर रहे। हमारी आपसे यही गुजारिश है, बीएमसी के अधिकारी, अगर आप यह बस्ती के अंदर कचरा नहीं साफ हुआ और गटर नहीं साफ हुआ तो ये गटर का पानी लेके जाके आपके ऑफिस में फेंका। गंदगी की समस्या के साथ साथ यहाँ पे लोगों को भी बहुत सारी समस्याएं हैं। लोगों का कहना है कि यहाँ की रोडों पर इंसान नहीं चल सकते, तो यहाँ गाड़ियाँ कैसे चल रही। यहाँ की रोडों पे हादसे भी बहुत हो जाते हैं, कई बच्चे फंस के गिर जाते हैं और भी बहुत सारी समस्याएं होती है। आइए हम जानते हैं यहाँ के रहवासियों से जो यहाँ रहते हैं, जो दिन पे दिन यहाँ पे समस्याएं गिर रही है। देखिए, यहाँ पे जो रोड है ना, कम से कम 10-12 साल से बना नहीं है। और रोड पे जो ब्लॉक लगाया जाता है, रोड पे ब्लॉक 5 साल में पट्टी होना चाहिए, ब्लॉक पट्टी नहीं होता। और रोड पे जो रिपेयरिंग करने आते हैं, और मुश्किल 2-3 साल में कभी आ गए तो आ गए, हमारी किस्मत से, नहीं तो कोई आता नहीं है। दूसरी बात, जो ब्लॉक लगाते हैं उसके नीचे कोई ना सीमेंट कॉन्क्रीट वगैरह कुछ नहीं डाला जाता है। ब्लॉक अभी ये 4 दिन पहले उन लोग ने, मैं खुद कंप्लेंट किया था 1916 में, उसके बाद उन लोग ने रिपेयर करे। वो आज आप बारिश में पूरा बह के निकल गया। अब अगर उसमें रिक्शा चलती है तो लोगों को कमर का प्रॉब्लम होगा क्या नहीं, बैक पेन होगा क्या नहीं, डिलीवरी की पेशेंट इधर नहीं है, हार्ट पेशेंट इधर नहीं है। जो प्रॉब्लम है, गटर का पानी बहता है, उसमें बच्चे लोग खेलते हैं, बीमारी फैलती है। और रोड पर तो ऐसा बुरा हाल है, जो भाई जुन्नत भाई ने बताए, हार्ट के पेशेंट, डिलीवरी वाले पेशेंट कितने तकलीफ से आते हैं। हाँ, तो हम रिक्शा वाला भी कितना संभाल के लेंगे। कुछ बात हो जाएंगी जो उसके अंदर पानी ना जावे और वो शॉर्ट सर्किट ना बहे, आसपास के लोगों को उनसे भी तकलीफ है। उसके फिर भी जरा बीएमसी को ध्यान देना चाहिए। और आए दिन है ना, ये लोग इलेक्ट्रिसिटी वाले अगर आगे खोलते हैं, क्या इनको इमीडिएटली परमिशन मिल जाता है क्या? सीढ़ी पंखा वगैरह आएगी नहीं मैडम, इनको इमीडिएटली परमिशन मिल जाता है क्या? चलो ठीक है, अगर आप खुद एक दूसरे का काम करने के लिए निकालें तो कम से कम उसको रिपेयर तो करो। रिपेयर तो इधर बिल्कुल नहीं होता। और अभी चतुर्थी आने वाली है, आप देख लेना आउटसाइड में कितना रोड रिपेयर होएगा और यहाँ पे कितने आएंगे। आप आगे 2 अगस्त के बाद चतुर्थी में बैठेगी तो तब आके देखना कि आप यहाँ पे रोड किस तरह बनता है। अगर हम गलत बोल रहे हैं, सच बोल रहे हैं, आप फिर एक बार आके ना वो रिप्लाई शूटिंग करना। आपका नाम है? बाइक शेख है। मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यहाँ जो है ये वार्ड नंबर 78 स्लम एरिया है और इसमें ऐसा हो गया कि पुलिस हो या बीएमसी हो, सभी लोगों को यहाँ एक कमाने का जैसे कि बहुत बड़ा जरिया बन गया है। आप ये देखिए कि रोड सड़क वगैरह तो थोड़े बहुत बने, लेकिन कचरा भी नहीं उठता। दूसरा जो समस्या है पानी के प्लम्बर होगी, जो हमारा यहाँ प्रेमनगर में ईदगाह मैदान वगैरह है और दूसरी भी जगह, तो लोग जो है बीएमसी के ऑफिस लोग खुद आते हैं, जो कर्मचारी है, और वो खड्डा खोद के अनलीगल उनको ज्वाइंट करवा के देते हैं, जो यहाँ के एजेंट्स है पानी वाले। तो इन लोगों को क्या है, एक ही नल 10 के घर में जाता है। जैसे कि आज किसी ने मेरे को दे दिया, फिर वही नल कट के दूसरे दिन किसी और को जाता है। तो लोग इतने परेशान है, बेहाल है बीएमसी से कि वार्ड ऑफिसर। देखो मैडम, ये कहता है सनम एरिया, पट्टी एरिया है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो टॉयलेट का है, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर लोगों के घर में टॉयलेट नहीं है। तो बीएमसी का काम है कि टॉयलेट को क्लीन रखने का, क्योंकि आए दिन जो मोदी जी का नारा है स्वच्छ भारत अभियान, उसके तहत में हज़ारों करोड़ का बीएमसी में आ रहा है, लेकिन वो कहाँ जा रहा है किसी को मालूम नहीं। आज टॉयलेट की हालत देख लो, एकदम बस्ते
बदतर है। वहाँ इंसान तो दूर जानवर भी जाने के लिए डरता है कि ऐसी हालत है कि बारिश पानी में जानवर भी लेटने के लिए वहाँ पर डरता है, क्योंकि इतनी भयंकर हालत है। और आए दिन हमारे बस्ती के अंदर डेंगू मलेरिया जैसी बीमारी फैल रही है। हमारे जो नवजात शिशु है बच्चे और जो स्कूल पढ़ने वाले बच्चे वो बीमार हो रहे हैं, आए दिन बीमारी का शिकार हो रहे हैं। बीएमसी बम्बई शहर में रहने के बावजूद, जोगेश्वरी में रहने के बावजूद हमको ऐसा लगता है कि हम लोग कोई हम जो गाँव में रह रहे हैं, गाँव में भी समझो कि इतनी प्रॉब्लम नहीं है जितना बम्बई शहर के अंदर। हजारों करोड़ रुपया, एक राज्य से ज़्यादा फंड जो बीएमसी का, उसके बावजूद भी बीएमसी जो वो कर्मचारी वो भेज रही नहीं है, या कर्मचारी भ्रष्ट हो चुके या कोई अधिकारी काम नहीं कर रहा है किसी के दबाव में। तो ये सब हम लोग जानने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मेरी ये वार्निंग है बीएमसी को कि अगर आप पिछले 10 दिन के अंदर बस्ती के अंदर जितने भी गटर नाली है अगर वो साफ़ नहीं करे, कचरा साफ़ नहीं करे, टॉयलेट नहीं साफ़ करे, तो हम लोग यहाँ का कचरा उठा के लेके आपके ऑफिस में फेंकेंगे। तभी आपको मालूम पड़ेगा कि हकीकत में कचरे के बीच में रहना और गंदी नाली के जो पानी उसके रहना और टॉयलेट ख़राब रहने में कैसा असर पड़ता है आपको जब भी मालूम पड़ेगा। और यहाँ पर जो एक वर्ल्ड जो सेंट्रल एजेंसी का फंड है, वो फंड इससे पहले 6 महीना हुआ रोड बन के, 6 महीना और कंक्रीट का रोड बना। रोड की हालत देखो, ऐसा लगता है कि ये रोड कंक्रीट का नहीं बना, ऐसा लगता है कोई मट्टी डाल दी, जो पानी बारिश हुई तो बह गया। आज इतना हज़ारों रुपया करोड़ रुपया कंक्रीट का जो वो बना है फंड सेंट्रल एजेंसी का, उसका पैसा कहाँ गया? उसमें कौन बचते, कौन अधिकारी पैसा खाए, कौन नेता लोग पैसा खाए, ये सब हम लोग आरटीआई के माध्यम से निकाले। लेकिन जो अभी जो फंड पास हुआ है सेंट्रल एजेंसी का रोड का, तो मेरा जो भी कॉन्ट्रैक्टर है, मेरी उनसे ये निवेदन है कि आप अच्छे से अच्छा मटेरियल यूज़ करो ताकि कम से कम रोड 3 से 4 साल चलना चाहिए। एक बारिश आई, 6 महीना पहले रोड